तो दोस्तों, हमारा पास कोई मॉडिफाई चीज़ का कमियां नहीं है। ये देख लीजिए पहला नंबर, ये दूसरा, ये हमने डीजल वाला बाइक का इंजन निकाल के इसको रिक्शा बनाया, थ्री व्हीलर का रिक्शा बनाया। देख लीजिए 3 टायर का रिक्शा। ये भी और एक है 3 नंबर, 3 बुलेट बाइक को रिक्शा बना दिया। डीजल वाला जो बुलेट बाइक आता था उसका इंजन से हमने रिक्शा बना दिया। ये देख लीजिए। और इसके इस तरफ माल डालने का जगह रखा है, कुछ माल रखने के लिए। ये कुछ इस तरह। कैसा लगा बताना।